हेलो फ्रेंड, मैं हूं शेखर गुप्ता, आपका स्टॉक फाइनेंसर कोच। आज हम ऐसे हेल्थ केयर स्टार्टअप के बारे में बात करेंगे जो कोविड 19 की वैक्सीन को डैमेज या वेस्ट होने से सेव करता है, उसकी लास्ट माइल ट्रांसपोर्ट तक। बेसिकली हमें कोई भी वैक्सीन हो, कोवैक्सीन हो या कोविशील्ड, दोनों टेम्परेचर सेंसिटिव रहती है, जिसे 2 से 8 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर चाहिए ही चाहिए, वरना वो थर्मली डिग्रेड हो जाएंगी या पोटेंशियल और एफिशिएंसी उसकी खत्म हो जाएगी। बेसिकली हमारा ट्रेडिशनल मेथड है कि आइस बॉक्स में कितने मेडिसिन को कितने उसके लास्ट माइल तक ले जाना, पर ये कितने प्रॉब्लम क्रिएट कर देती है। लगभग दुनिया की 50% वैक्सीन इसी वजह से डैमेज हो जाती है। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हमारे मणिपुर के स्टार्टअप, जिसका नाम है ब्लैक फ्रॉग टेक्नोलॉजी, इसे स्टार्ट किया था मयूर सेठी ने। उन्होंने देखा कि इंडिया के कितने वैक्सीन जो अभी कितने हैं कोवैक्सीन है या कोविशील्ड है, उसे ट्रांसपोर्ट करने में दिक्कत आ रही है। तो उन्होंने एम्बोली, जो एक पोर्टेबल कितने हैं टेम्परेचर सेंसिटिव रेफ्रिजरेटर है, जो कि 2 से 8 डिग्री सेल्सियस मेंटेन करता है अपने 12 आवर के चार्जिंग पे। तो उन्होंने कितने इसमें वैक्सीन रख के कितने से ट्रांसपोर्ट करने का प्रॉब्लम फॉर्मूला लाया, और अभी तक यह बहुत अच्छे से टेस्टेड कर चुके हैं आसाम में, मणिपुर में, और बहुत अच्छे चल भी रहे हैं। तो इंडियन गवर्नमेंट से भी इनकी बात चल रही है कि एम्बोलियो को कितने और जगह भी ट्रांसपोर्ट करें और अपने वैक्सीन को लास्ट माइल तक पहुंचा सके।